गाइस देख सकते हो आज है डे 2 UK04 टैक्सी वाला के साथ में। और आज हमारी गाड़ी में कितना काम हो गया है मैं दिखाता हूँ आपको। आज हमारी गाड़ी में लगभग लगभग टूल बॉक्स देखो यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है, दरवाजा बन चुका है सामने की तरफ पे। और अपना ऊपर ये भी लग गया है राफ्टर, पूरा तीनों राफ्टर लग चुके हैं, पत्तियां भी लग चुकी हैं। सीट खुल गई है गाड़ी की, आगे पूरा सोने वाला बनेगा। और अभी भैया पत्ती काट रहे हैं कहीं लगाने के लिए, भी पता नहीं। यहाँ पे वेल्डिंग हो रही है, देखो। ज्यादा देर नहीं देखना चाहिए वरना आगे खराब हो जाएगी। तो लाइक शेयर कमेंट कर देना।